भाई, तुझे पता है कि गाय अपने घाव क्यों चाटती है? हाँ भाई, अपने जख्म को भरने के लिए। फिर तो तुझे इसका रीजन भी पता होगा। नहीं भाई। कोई बात नहीं, मैं बताता हूँ। देख भाई, गाय के सलाइवा में लाइसोजाइम नाम का एक एंजाइम पाया जाता है जो दुनिया का सबसे स्लोवेस्ट एंजाइम है और यह बैक्टीरिया को मारता है जिससे गाय का जख्म भरता है। और हाँ भाई, तू मत चाटने लग जाना अपने जख्म। और आप लोग भी लाइक सब्सक्राइब करके जाइएगा।